चलो भाई, अपना इंट्रोडक्शन दो। ये दोनों इधर दो, कहीं इधर इधर इधर। कैसा लग रहा है सर? इधर देखिए सर, इन्हें देखिए, कैसा आपको लग रहा है? आपके ये फर्स्ट आने में किसका राज है? और कुछ बताना, और और कुछ बताना चाहेंगे आप? चलिए कोई नहीं। अरे मैं बहुत बढ़िया। हाँ, आप क्या कहना चाहेंगे? आप क्यों बाहर निकल गए थे, पहले बताइए आप। अरे हाँफने लगे थे, अच्छा। और आप सर, आप कुछ कहना चाहेंगे? इधर देखो। ओ चलिए कोई बात नहीं। हाय करो बे। फिर से देखा जा। और इधर देखिए, लंबी